وصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. وقال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أفضل الأعمال عند الله يوم النحر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم صل على مولانا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. قابل قدر بزرگوں اور بھائیوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے امت محمدیہ کو عید کے دو دین عنایت فرمائے ہیں، اور دونوں عیدوں کے دینوں کے پیچھے عظیم الشان عبادتیں. چنانچہ عید الفطر کے پیچھے رمضان کے روزوں کی عبادت ہے، اور عید الاضحیٰ کے پیچھے حج کی عبادت ہے. دونوں عظیم الشان عبادتوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ دو خوشی کے دن عنایت فرمائے ہیں. عید الاضحیٰ کا جب دین آتا ہے تو ہمارے ذہنوں میں اور کل امت مسلمہ کے ذہنوں کے اندر جناب ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کا تاریخی واقعہ سامنے آ جاتا ہے. اس سے کوئی انکار نہیں کہ حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کی یہ بے مثال قربانی قیامت تک آنے والی نسلوں کے لیے راہ ہدایت دیتی رہے گی اور ان کی یادوں کو تازہ کرتی رہے گی. لیکن در حقیقت بات یہ ہے کہ اللہ پاک نے اپنی ہر عبادتوں میں ایک عبادت کا ظاہری پہلو ہوتا ہے اور ایک عبادت کا باطنی پہلو ہوتا ہے. جیسے روزہ ہے تو روزے کا ایک ظاہری پہلو ہے کہ آدمی کھانے پینے سے روکا رہتا ہے، اور اس کا ایک باطنی پہلو ہوتا ہے تقوی والا. اسی طرح نماز ہے، نماز کا ایک ظاہری پہلو ہے کہ ارکان کو ہم ادا کر رہے ہیں، لیکن اس کا باطنی پہلو ہے خشوع اور رجوع اللہ. جتنی بھی عبادتیں اللہ پاک نے ہمیں عطا کی ہے اور جس کا ہم کو مکلف بنایا ہے، اس کے اندر اللہ پاک نے ایک ظاہری پہلو اور ایک باطنی پہلو رکھا ہے. بزرگوں اور بھائیوں، کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو صرف ظاہری پہلو کو مد نظر رکھتے ہیں، کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو باطنی پہلو کو مد نظر رکھتے ہیں. اور حقیقی بات یہ ہے کہ ظاہری پہلو بھی مطلوب ہے اور باطنی پہلو بھی مطلوب ہے. ان دونوں کے بغیر عمل قبول ہی نہیں ہوتا ہے. اس لیے ہمیں قربانی کی روح دیکھنی چاہیے کہ قربانی کی روح اصل کیا ہے. قربانی کی روح ہے آدمی کے اندر اتنا تقویٰ اور اتنی استعداد پیدا ہو جائے کہ ہر وقت وہ اللہ کے لیے اللہ کے حکم کو پورا کرنے کی طاقت رکھتا ہو. اس کو ہمارے علماء کی اصطلاح میں استسلام اور الانقیاد کہتے ہیں. استسلام اور الانقیاد کا مطلب ہے ہر وقت آدمی اللہ کے سامنے اپنی گردن جھکا کے رکھے. اسی کو اس آیت میں اللہ پاک نے جناب ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو یہ کہا: اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین. یہاں اسلام سے کہیں اسلام لانا مراد نہیں ہے، وہ تو ابراہیم خلیل اللہ تھے، ان کو اسلام لانے کی تعلیم بے معنی ہو جائے گی.
इसलिए इन قال له ربه اسلم का मतलब है कि तुम अपने अंदर सिफत इस्लाम पैदा करो, और सिफत इस्लाम का मतलब ये है कि बंदा बिला चुनो चिरा अल्लाह पाक के हुक्म को कबूल करे और पूरा करे, जो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के अंदर सिफत कि अल्लाह हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म को अक्ल से भी ऊपर रखते थे। यही असल ईमान का तकाजा है कि कोई हुक्म आदमी के समझ में ना आता हो। आज बहुत सारे बड़े लिखे लोग कहते हैं अरे भाई ये हुक्म तो हमारी समझ में नहीं आता। तो ये ज़रूरी नहीं है कि हर अल्लाह का हुक्म हर बंदे के जहन में आ जाए, बगैर समझ में ना आए भी माने, ये ईमान का तकाजा है। तो भले समझ में नहीं आता है लेकिन अल्लाह पाक का हुक्म है, यही कुर्बानी का दर हकीकत मैसेज है। कुर्बानी का फलसफा ही है। कुरान में अल्लाह ने ये बात सूरतुल हज के अंदर इरशाद फरमाई है لَنْ يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ। अल्लाह पाक इस आयत पाक में इरशाद फरमाते हैं कि कुर्बानी करने वालों सुन लो, जो तुम कुर्बानी कर रहे हो तो अल्लाह के दरबार में तुम्हारे जानवरों की ये गोश्त गोश्त हड्डियाँ और ये जाहिरी चीज़ें अल्लाह के दरबार में नहीं पहुँचती है, इन चीज़ों को तो खुद तुम इस्तेमाल करते हो। अल्लाह के यहाँ जो चीज़ पहुँचती है और जो चीज़ अल्लाह के यहाँ मतलूब है मकबूल है, वो चीज़ है आदमी की दीली कैफियत, जिसका इस्तेलाही नाम तकवा है कि आदमी अपने अंदर अल्लाह की मोहब्बत रचाए बसाए रखे और किसी वक्त अपनी महबूब चीज़ की कुर्बानी देने का मौका हो तो आदमी पीछे न हटे। कुरान मजीद में अल्लाह ने कई आयतों में यह मजमून इरशाद फरमाया है। अभी जो मैंने आयत पढ़ी उसमें भी यही है इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसमें अल्लाह पाक ने बतला दिया कि सिर्फ नमाज रोज़ा और कुर्बानी जैसा अमल नहीं, बल्कि आदमी अपना जीना मरना भी अल्लाह के लिए बना ले कि मेरा जीना भी और मेरा मरना भी अल्लाह के लिए। ये है असल में वहीद आदमी जिसके अंदर तौहीद रसी बची हो। इसलिए आगे ला इलाहा शरीका लहू कि जब आदमी की तबीयत बिल्कुल तौहीद बिल्कुल पक्की हो जाती है तो फिर वो आगे इकरार करता है कि अल्लाह पाक आपकी शान का कोई नहीं है, ला शरीका लहू कि आपकी ज़ात का और आपके मर्तबे का कोई नहीं है, आप अपने मर्तबे में अकेले। तो कुर्बानी की रूह भाइयों ये हुई कि आदमी अपने अंदर इस इस्लाम इंतियार इताअत इस सिफत को पैदा करे और अपनी महबूब से महबूब चीज़ को कुर्बान करने का जज्बा आदमी के अंदर होना चाहिए। जैसे आदमी की महबूब चीज़ है इज्जत नफ्स, ये आदमी की महबूब चीज़ है तो आदमी इज्जत नफ्स की कुर्बानी देते सीखे और आदमी अपनी ख्वाहिशात की कुर्बानी देते सीखे, ये कुर्बानी का मैसेज है। आज हम जो है इस कुर्बानी से सबक हासिल नहीं करते, जिस औरत के लिए जिस बीवी बच्चों के लिए हम जान देते हैं अगर हमारी तबीयत के खिलाफ कुछ हो जाता है तो हम उनके ऊपर भड़क जाते हैं, और कभी रिश्तेदारों के साथ ऐसा मामला पेश आ जाता है तो हम इनके ऊपर भड़क जाते हैं और सालों के ताल्लुकात मिनटों के अंदर ख़त्म कर देते हैं। मेरे भाइयों अगर इज्जत नफ्स अगर हम अल्लाह के वास्ते कुर्बान कर दें तो हमें भी वो समारा और नतीजा मिलेगा जो जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मिला। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ये जो मर्तबा मिला वो इज्जत नफ्स और इसकी कुर्बानी देने की वजह से। तो आदमी अगर अपने अंदर ये चीज़ पैदा कर ले तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ दुनिया में भी इसको अल्लाह ताला मकबूलियत अता फरमाएंगे। हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह की मकबूलियत का ये आलम है कि फ़कत अहले ईमान के दिलों में नहीं बल्कि उस वक्त अरब के अंदर मुशरिकीन में भी उनके दिलों में भी इनकी इज्जत और एहतराम था। अरब के मुशरिकीन भी उनको अपना मुक्तदा मानते थे। इसलिए आदमी को इस कुर्बानी के ज़रिए से सबक हासिल करना चाहिए। आज हम अपनी कितनी चीज़ें ऐसी होती है जिसकी कुर्बानी अल्लाह के लिए नहीं दे सकते। मसलन दुकान पर आदमी बैठा है, कारोबार में बैठा हुआ है और नमाज का वक्त आता है तो अब थोड़ी सी कुर्बानी देने का वक्त होता है
लेकिन आदमी थोड़े से नफे के लिए एक ग्राहक आया हुआ है और थोड़ा सा नफा दिख रहा है तो उस थोड़े से नफे के लिए आदमी जमात को छोड़ देता है, बल्कि बाज वक्त जो है पूरी नमाज छोड़ देता है। हालांकि अल्लाह के साथ ताल्लुक का तकाजा ये था कि जैसे ही अल्लाह के मुनादी की अजान की आवाज़ सुनी फौरन आदमी अपने वक्त की कुर्बानी देता तो इंशाल्लाह इससे बेहतर नफे वाली तिजारत अल्लाह उसको मिला था। तो दर हकीकत बात यह है कि आदमी अपने अंदर अल्लाह के हुक्म पर चलने की इस्तेदाद पैदा करे, मौका महल के एतबार से अल्लाह पाक के अहकाम अल्लाह ने शरीयत जो बनाई है हर सिचुएशन के लिए अल्लाह ने एक हुक्म रखा है तो हर सिचुएशन में अल्लाह का हुक्म हम किस तरह पूरा कर सकें और हमारे अंदर वो इस्तेदाद पैदा हो इसलिए अल्लाह पाक ने ये कुर्बानी रखी। यही कुर्बानी का फलसफा है, यही कुर्बानी की हिकमत है कि जिसके जरिए से हमको ये सबक मिलता है जो कुरान की आयत बतला रही है वल्लज़ीन आमनू अशद्दु हुब्बल लिल्लाह, ईमान वाले के दिल में अल्लाह की मोहब्बत होनी चाहिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के को अल्लाह ताला इस्माइल अलैहिस्सलाम को जो ज़बह करने का हुक्म दे रहे थे तो कहीं इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़बह कराना मकसूद थोड़ी था, क्योंकि इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा होने वाले थे तो इस्माइल अलैहिस्सलाम ज़बह हो जाते तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा कैसे होते। अल्लाह ताला बाप बेटे के दरमियान खुसूसन अकलौती औलाद एक बेटा हो और वो भी तमन्नाओं से मिला हो, बुढ़ापे में मिला हो, बुढ़ापे की लाठी हो, सहारा हो, ऐसे वक्त के अंदर आदमी अल्लाह का हुक्म मानता नहीं मानता तो उसके लिए अल्लाह ताला ने वो शफ़क़त पिदरी, वो मोहब्बत पिदरी जो एक बाप के दिल में अपने बेटे के मुतालिक होती है, बेटियों के मुतालिक भी होती है लेकिन ख़ास तौर पर बेटे के मुतालिक जो मोहब्बत आदमी के दिल में होती है उस मोहब्बत पर अल्लाह ताला छुरी घुमाना चाहते थे कि इस मोहब्बत के ऊपर तुम छुरी घुमा दो, ये मोहब्बत कभी तुम्हें अल्लाह की मोहब्बत के दरमियान में आई न हो। मुफस्सिरीन ने लिखा है बहुत ज़बरदस्त बात है कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की जो बिनाई चली गई थी इसकी वजह क्या थी। हम आमतौर पर ये समझते हैं कि याकूब अलैहिस्सलाम रोते रोते अंधे हो गए थे, नाबीना हो गए, बात ये नहीं है। बात दर हकीकत ये है कि एक मरतबा जनाब याकूब अलैहिस्सलाम तहज्जुद पढ़ रहे थे और इनका बेटा यूसुफ उनके पास सोया हुआ था, माँ बगैर का बेटा था, माँ का इंतकाल हो चुका था तो खुसूसन माँ का इंतकाल हो गया हो, औलाद छोटी हो तो बाप को प्यार और भी ज़्यादा होता है, वो बाप उसकी माँ भी बन जाता है और बाप भी बन जाता है और कहता है बेटा तेरा बाप भी मैं तेरी माँ भी मैं दोनों में हूँ तेरा। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम उनके पास बगल में सोए हुए थे, चुनांचे यूसुफ अलैहिस्सलाम के सोने की आवाज़ से एक खर्राटा निकला, एक आवाज़ जैसे सोता है आदमी और सोते हुए एक आवाज़ जो निकलती है तो उसकी तरफ से हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की निगाह तहज्जुद में हज़रत यूसुफ की तरफ चली गई। ये ममनू नहीं था, आँख की कनखियों से अगर किसी जगह पर आदमी की निगाह चली जाए तो ये बुरा नहीं है, लेकिन अल्लाह वालों की पकड़ इस पर भी होती है जो अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदे होते हैं। अल्लाह ने फौरन इल्हाम किया याकूब अलैहिस्सलाम पर कि याकूब हमारी इबादत के लिए हमारे सामने खड़े हो और मोहब्बत से हमारे गैर को देख रहे हो, मेरे जुल जलाल की कसम, मेरी इज्जत की कसम, ये आँखें मैं तुमसे छीन के रहूँगा कि जिस आँखों से तुमने मेरे गैर को देखा है और मेरे गैर से तुमने जिस मोहब्बत भरी अंदाज में मेरी इबादत की हालत में देखा है मैं ये चीज़ तुम्हारी महबूब चीज़ तुमसे छीन के रहूँगा। चुनांचे अल्लाह का फिर पूरा वाक्या हज़रत के ज़हन में, मुझे बताना मकसूद ये था कि अल्लाह पाक दर हकीकत उन मोहब्बतों को कुर्बान कराना चाहते हैं जो मोहब्बतें अल्लाह के हुक्म के दरमियान में हाइल हो जाया करती है। इसलिए भाइयों अल्लाह पाक मुझे और आपको और पूरी उम्मत मुस्लिमा को कुर्बानी का सबक हासिल करने की तौफीक अदा फरमाए। जानवर के गले पर छुरी चला देना बहुत आसान है लेकिन आदमी का अपनी अनानियत और अपने नफ्स पर छुरी चलाना, अपनी ख्वाहिशात पर अल्लाह के लिए छुरी चलाना बहुत मुश्किल है। इसीलिए कुरान मजीद में
अल्लाह ताला ने आयत इरशाद फरमाई, अफर अयत मन इत्तखदा हवा, क्या आपने देखा है उस आदमी को जिसने अपना खुदा और अपना माबूद अपनी नफसानी ख्वाहिशात को बना रखा है। मतलब क्या है? मतलब ये है कि आदमी के दिल में उसका नफ्स जो तकाजा करे उस तकाजे को आदमी पूरा करने वाला हो जाए, गोया ये उसने अपने नफ्स को अपना खुदा बनाया। इसलिए भाइयों इन चीज़ों से परहेज करनी चाहिए। एक ईमान वाले की शान है कि ईमान वाला अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने हर वक्त मुती फरमा बरदार बन के रहे और अपने ईमान का सबूत मौत तक के लिए दे। हमारा और आपका अल्लाह ताला के साथ जो सौदा है वो मौत तक के लिए, जब तक आदमी के बदन में रूह और जान बाकी रहती है तब तक के लिए है। नऊज़ बिल्ला आदमी ने पहले बहुत कुर्बानियां दे डाली हो और अगर आखिर के अंदर कोई ऐसी हालत हो गई हो तो वो सारी कुर्बानियां ज़ाया हो जाएगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ आमाल जो कबूल होते हैं वो तकवे की सिफत से कबूल होते हैं। कुरान मजीद में है हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जो दो बेटों की कुर्बानी का पहले वाकया हुआ, इसमें अल्लाह ने ये उसूल बतलाया, इन्नमा यतकब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन, कि अल्लाह ताला आमाल को जो कबूल फरमाते हैं वो मुत्तकियों से कबूल फरमाते हैं, परहेजगारों से कबूल फरमाते हैं। इसलिए हमें अपने अंदर जैसे भी हो धीरे धीरे, ये नहीं कहते कि एकदम तकवा पैदा हो जाए, कोई भी सिफत आदमी में एकदम पैदा नहीं होती। एकदम आदमी ना जो है परहेजगार बनता है, ना वलीउल्लाह बनता है, ना मालदार बनता है, ना सखी बनता है, बल्कि पूरी सिफतें एकदम आदमी में पैदा नहीं होती। आहिस्ता आहिस्ता जब आदमी बार बार उस अमल को करता रहता है तो वो सिफतें उसमें पैदा हो जाती हैं। इसलिए हमको भी जो है आहिस्ता आहिस्ता अपने अंदर सिफात पैदा करनी चाहिए, यानी अच्छी सिफतें पैदा करनी चाहिए। अल्लाह पाक मुझे और आपको और पूरी उम्मत मुस्लिमा को अपने अहकाम पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।